कैसा रहेगा मौसम का मिजाज। आज तारीख है 25 सितंबर और दिन है बुधवार का। जान लेते हैं कैसा रहेगा मौसम का मिजाज। मौसम विभाग ने आज को लेकर कुछ अपडेट्स जारी किए हैं, वो आपको बता देते हैं। मानसूनी बारिश राजस्थान में अभी कुछ जगहों पर जारी है। हालांकि हल्की बारिश हो रही है, लेकिन बारिश का सिलसिला जारी है। मध्यम दर्जे की बारिश और भारी बारिश की चेतावनी या अलर्ट कहीं के लिए भी नहीं दिया गया है। बात कर रहे हैं आज 25 तारीख को जब हम खड़े हैं, तो मौसम विभाग कह रहा है कि 25 तारीख से लेकर 30 तारीख तक पूर्वी राजस्थान के कुछ संभागों में बारिश हो सकती है। 3 संभाग गिनाए हैं, कोटा संभाग, भरतपुर संभाग और उदयपुर संभाग। इन 3 संभागों में अब 25 से लेकर 30 तारीख तक बरसात रहेगी ही रहेगी। कुछ जगहों पर ही रहेगी और हल्की बारिश रहेगी, यानी कि येलो अलर्ट जारी किया गया है। येलो अलर्ट का मतलब फर्स्ट स्टेज है, हल्की बारिश, और वो भी कुछ जगहों पर। कोटा संभाग की बात करें तो कोटा में कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ आ जाता है। इन जिलों में कुछ जगहों पर हल्की बारिश हो सकती है। उदयपुर संभाग की बात करें तो उदयपुर आ जाता है, चित्तौड़गढ़, राजसमंद और भीलवाड़ा आ जाता है। इन जगहों पर भी कुछ जगहों पर बरसात की संभावना जताई गई है। भरतपुर संभाग की बात करें तो भरतपुर आ जाता है, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर आ जाता है, गंगापुर सिटी और डीग आ जाता है। इन जगहों पर भी कुछ जगहों पर अब आज के दिन हल्की बारिश कुछ जगहों पर हो सकती है, यानी कि अभी भी बरसाती मौसम राजस्थान में बना हुआ है, खासतौर से पूर्वी राजस्थान में। आज जब हम जयपुर में खड़े हैं तो देख सकते हैं सूरज निकला हुआ है। सुबह के 7:30-8 बज रही हैं। सुबह सूरज आना इसका मतलब बता देता है कि आज गर्माहट जयपुर में तो रहने वाली है, और जयपुर में बरसात की न तो आज के लिए संभावना जताई गई है, ना ही कल के लिए। हाँ, परसों बाद उसके बाद 30 तारीख तक बरसात जयपुर संभाग में भी बताई गई है। तो जयपुर वालों को थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा बारिश का, लेकिन कोटा, भरतपुर और उदयपुर संभागों में बारिश बताई गई है। मौसम में गर्माहट लगातार चल रही है, खासतौर से जो पश्चिमी राजस्थान है, जहां पर मौसम शुष्क बना हुआ है, बारिश की संभावना बिल्कुल भी नहीं बताई गई है। वहां पर मौसम का मिजाज काफ़ी गर्माहट भरा है। सबसे ज़्यादा गर्मी हो रही है बीकानेर में। बीकानेर में 39.6 डिग्री तक पारा मापा गया है। सेकंड नंबर पे आता है गंगापुर, माफ़ कीजिए, गंगानगर, श्री गंगानगर आता है, जहां पर 39.5 डिग्री सेल्सियस तक बना हुआ है। जैसलमेर में 39.4 और बाड़मेर में 38.8, यानी कि 40 डिग्री के आसपास मैक्सिमम पारा पहुंच रहा है। तो आप सोच सकते हैं पश्चिमी राजस्थान में कितनी ज़्यादा गर्मी हो रही है। फिलहाल पश्चिमी राजस्थान के लिए मौसम विभाग ने कुछ और संभावनाएं जताई हैं। आज तो बारिश नहीं होगी, लेकिन कल के बाद यानी कि 26 तारीख से लेकर 30 तारीख तक जोधपुर संभाग में कुछ जगहों पर ज़रूर बारिश हो सकती है। उसको लेकर हम आगे आपको संभावना जताते रहेंगे, अलर्ट करते रहेंगे। फिलहाल के लिए आज की मौसम अपडेट में इतना ही। आपके वहां पर कैसा है मौसम का मिजाज, ये ज़रूर कमेंट बॉक्स पर बताइएगा। फिलहाल इस अपडेट में इतना ही। दीजिए इजाज़त। कैमरा पर्सन राम प्रसाद मंडल जी के साथ मैं नकुल देवर्षि।